दुनिया में मौजूद घूमने की 3 सबसे खतरनाक जगह। ये जगह इतनी खतरनाक है जहाँ कमजोर दिल वाले लोग नहीं जा सकते। चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आती है ट्रोलटुंगा, नॉर्वे। ये चट्टान पहाड़ों से कई फीट बाहर निकली हुई है और यहाँ लोगों के लिए कोई सेफ्टी भी नहीं लगाई गई है। ये चट्टान जमीन से 700 मीटर ऊंची है। बता दें यहाँ हर साल घूमने वाले लोगों की संख्या 80,000 से भी ज्यादा है। इसमें दूसरे नंबर पर है माउंट हुआसन, चाइना। वैसे तो चाइना में पहाड़ चढ़ने के लिए भी लिफ्ट लगी होती है, लेकिन यहाँ कई ऐसे पहाड़ भी मौजूद हैं जहाँ लोगों के रोमांच के लिए पहाड़ों के किनारे लकड़ियों के ब्रिज भी बनाए गए हैं और इसमें सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखा जाता है। इसमें तीसरे नंबर पर आता है जिरेक बोल्डर। ये पत्थर 2 चट्टानों के बीच फंसा हुआ है जो जमीन से 1000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और लोग इस पर बिना किसी सेफ्टी के फोटो खिंचवाने के लिए चढ़ते हैं। वीडियो पसंद है सब्सक्राइब करें।